चलो फिर इसको आज हम खोलते हैं। इसकी वैसे ये टेप खुली है, ऐसे ही स्टिप लगी हुई है। तो चलो फिर इसको खोलते हैं हम। एक्चुअली कोई कैमरा पकड़ने के लिए कोई है भी नहीं, और ना ही मेरे पास कोई सेल्फी स्टिक वगैरह है। मैं वैसे ही हाथ से बनाता हूँ वीडियो। तो ऐसे ही है बस। चलो खोलते हैं इसको अब। खुल जा सिमसिम, खुल जा भाई, खुल जा। ये कुछ मैं दिखाता हूँ, इस टाइप की इसकी पैकिंग है। ये इसके ऊपर था, तो इस टाइप की इसकी पैकिंग है। तो हम अब खोलेंगे। चलो भाई, खोलो खोलो खोलो। ये रहा एग्जॉस्ट फैन। इसको हम रख देते हैं कार्टून को साइड में। तो खुल जा भाई, खुल जा। ये देखो खुल गया। ये भाई एग्जॉस्ट फैन। अरे तू कहाँ आ रही है? ये भाई एग्जॉस्ट फैन। ये इसका क्या कहते हैं इसको, वारंटी कार्ड है ये पोलर ब्रांड का है। क्लीन एयर पोलर ब्रांड का है। तो ये है, ये इसकी मोटर है। सॉरी, ये इसकी मोटर है। और ये इसका फ्रेम है। ये फ्रेम है सारा। और ये ग्रिल है। इसमें आप देख सकते हो पोलर लिखा हुआ है। लेकिन ये जो ग्रिल है ये फाइबर की है। तो जो ये फ्रेम है ये मेटल का ही है। ये कलर ब्लैक में नहीं है। ये कलर ये देखो, ये जैसे मेहंदी का कलर होता है वैसा है। नहीं, जब लगाने के बाद हाथ धोते वैसा नहीं है। जैसे वो होती है ग्रीन से कलर की, वो मेहंदी के कलर की है। ये देखो थोड़ी सी लाइट पड़ रही है तो इसकी शाइन हो रहा है कलर। तो ये फैन है। इसको ये लेके हम बहुत पहले आ गए थे, बट इसको लगाया नहीं था। तो आज वैसे लगाएंगे, देखो कब लगाते हैं। तो शायद मुझे ही ना लगाना पड़े। तो ये है इसकी वायर। वायर में मैं ध्यान से दिखाता हूँ, ये टू ही है। नेगेटिव पॉजिटिव ही है, यानी कि ये इसमें अर्थ की नहीं है, नेगेटिव पॉजिटिव ही है बस। तो ये इसका फैन है। तो मोटर देख लेते हैं। मोटर ये लिखा हुआ है कुछ, ये रहा। हाँ, इसका स्वीप 230 mm है। पॉलर ब्रांड है। क्लीन एयर मेटल एग्जॉस्ट फैन है। 40 वोल्ट की इसकी मोटर है। और 220-230 वोल्टेज है इसकी। 15 हर्ट्ज। और सिंगल फेस है इसकी मोटर जो है। सिंगल फेस एसी है, एसी सप्लाई है। और विश्वा इलेक्ट्रोटेक लिमिटेड है। इसके जो आरपीएम है वो 1350 है। मैं दिखाता हूँ ध्यान से, ये देखो 1350 है इसके आरपीएम। तो ये है कुछ ऐसा। और ये कुछ सामने से ऐसा दिखाई देता है। जब चलेगा तब देखेंगे, दिखाऊंगा मैं आपको जब फिट हो। फिट करने की वीडियो तो नहीं मैं बना पाऊंगा, कोई है भी नहीं इसको पकड़ने के लिए, या मोबाइल फ़ोन को पकड़ने के लिए। तो जब फिट हो जाएगा तो मैं बता दूंगा। ये है इसके, यहाँ पे यहाँ से फिट होगा। ये ऐसे फिट होगा, ऐसे लगेगा, ऐसे जो होता है, जो होगा जिसमें हमने फिट करना है, जो होता है। ये सर सर्कल नहीं है, ये सर्कल नहीं है, इसको कहते हैं चॉर्स, स्क्वायर स्क्वायर टाइप का है ये। तो बस यही था आपको दिखाना। पोलर
एग्जॉस्ट फैन है, ये लेके आए थे, पर अभी इसको किया है। इसकी ये जो ग्रिल है ये फाइबर की है। ये जो फ्रेम है, ये फ्रेम ग्रिल, हाँ ग्रिल इसकी फाइबर का, फ्रेम इसका मेटल का है। तो आई थिंक ये मेरे ख्याल कॉपर में है, कॉपर में होगी आई थिंक। दिखा नहीं पा रहा हूँ सही ढंग से, मैं कोशिश कर रहा हूँ दिखाने की। ये दिख नहीं रहा है, दिख नहीं रहा है, एक मिनट, दिख नहीं रहा है, पर अंदर तो ओके टेस्टेड लिखा हुआ है। तो चलो, यही था, यही मैंने दिखाना था आपको। तो मेरे ख्याल जा दो ही होगी, और क्या होगी, जहाँ होगी कॉपर में होगी, आई थिंक कॉपर में है ये, सही से दिखाई नहीं दे रहा, पर ये कॉपर में है, कॉपर में होगी। इसमें इसके बिल कार्ड में लिखा होगा, इसमें देख लेते हैं। इसका ये मॉडल CA मेटल एग्जॉस्ट है। तो इंस्पेक्टेड स्वीप 250 mm है, सीरियल नंबर है KKG 1910N7603, मंथ ईयर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग अक्टूबर 2019 की है इसकी मैन्युफैक्चरिंग, और बस यही है। और ये ऑथराइज सर्विस सेंटर्स है, साउथ में, ईस्ट में, नॉर्थ में दिल्ली, कमल कमली है, करनाल है, सॉरी करनाल है, चंडीगढ़, कानपुर, वाराणसी, और देहरादून है, जयपुर है, गाजियाबाद। ये नॉर्थ में है, लेकिन हम नॉर्थ में हैं, जो मेरा एरिया पड़ता है। और ये लाइसेंस यूज ऑफ पोलर ट्रेडमार्क विश्व इलेक्ट्रोटेक लिमिटेड है। ये विश्वा जो इलेक्ट्रोटेक लिमिटेड है, ये यानी कि ये मार्केटिंग का है ये। तो ये वैसे बनता देहरादून में है, देहरादून में नहीं, ये देहरादून तो खैर उत्तराखंड में ही है, पर ये बनता है, नेट में दिखाता हूँ, हाँ मार्केट है विश्वा इलेक्ट्रोटेक के पास है। तो ये जो कस्टमर केयर सेंटर का है ये, पर बनता ये उत्तराखंड में है। हाँ ये देखो, मैन्युफैक्चर बाय KKG इंडस्ट्री, प्लॉट नंबर 31 सेक्टर 3A, सिद्धकूल, हरिद्वार में बनता है ये, उत्तराखंड। अच्छी बात है, इसका प्लांट हमारे इंडिया में है, हमारे लोगों को काम मिल रहा है, तो अच्छी बात है। जो ये इसका प्राइस है वो है, प्राइस भी ज़रूरी होता है बताना सब्सक्राइबर को। ये जो है इसका प्राइस 1450 है, लेकिन ये 1450 में पड़ा नहीं है, ये 1250 में पड़ा है, यानी 1250 में पड़ा है। 2 ईयर की वारंटी है। तो ये एग्जॉस्ट फैन है, स्वीप इसका 230 mm है, पावर इनपुट 55 वाट है, तो स्पीड 1350 RPM है, यानी कि 1350 RPM है। और एयर डिलीवरी जो देता है ये 750 CMH का मुझे नहीं मीनिंग पता क्या होता है, बट ठीक है, अच्छा है। जब फिट करने की तो नहीं मैं वीडियो भाई बना सकता, क्योंकि कोई कैमरा पकड़ने के लिए भी नहीं है, कोई कैमरा पकड़ने के लिए भी होना चाहिए, ना ही मेरे पास कोई ट्राईपोड है और ना ही कोई सेल्फी स्टिक है।
बस ऐसे ही मैं हैंड से ही बनाता हूँ, हाथ से पकड़ के ही बनाता हूँ, फ़ोन को हैंड से पकड़ के वीडियो बनाता हूँ। तो ठीक है, ये इसका वारंटी कार्ड है, 2 ईयर की वारंटी देती है कंपनी। तो अगर तो इस वीडियो को मैं यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें एक बार फिर, और बेल आइकन को दबा दें। अगर वीडियो अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक कर दें। तो ओके, बाय। एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ या कोई नई चीज़ के साथ या कुछ भी, एनीवे ज़रूर हम मिलेंगे। ओके बाय।